अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों के भाइयों। मैं आयशा बुखारी मुल्तान से। अप्रैल 2022। दोस्तों, ये मेरी मट्टी सारी की सारी गट्टुओं में पड़ी हुई थी। ये ढेर लगा पड़ा मेरे गट्टुओं का। इसमें स्टोन डस्ट है। इस वाले गट्टू में जो चादर में बंधा हुआ है, ये जो है ना, नीम के पत्ते हैं सूखे। दोस्तों, रोज़ों के साथ ओ माय गॉड, अल्लाह सोया। दोस्तों, मेरा हलक सूख रहा है। मैंने बड़ी हिम्मत करके, मेरे घर में आज कोई भी नहीं है और सब पता नहीं ना जाने कहाँ गए हुए थे, कहाँ गए हुए हैं। मैं सोई हुई थी जब वो गए हैं। लाइट भी नहीं है और मैंने बड़ी हिम्मत से दो गट्टू ये वाले गट्टू उठा के, दोस्तों तकरीबन 1.5 से 2 मन वजन का एक गट्टू मिट्टी का है ना। दोस्तों, इस गट्टुओं को मैंने खारिज करके ये मिट्टी फैला दी है, क्योंकि मुझे अपनी मिट्टी का बहुत फिक्र रहता है। मेरे घर वाले नहीं इस चीज़ को अच्छा समझते हो, कहते हैं माली वगैरह का ये काम है, माली ख्याल रखते, तो ये मेरा हाल मिट्टी का होता है। दोस्तों, मिट्टी देखिए मेरी कैसे गीली हो रही है। ये देखें, ये मिट्टी, ये बालू मिट्टी है। इतनी मुश्किल से मैं है। दोस्तों, आपका एक लाइक, एक सब्सक्राइब, मेरे सब्सक्राइब बढ़ाने में बढ़ाएं मेरे सब्सक्राइबर, और लाइक तो ज़रूर किया करें। दोस्तों, अब अज़ान होनी शुरू हो गई। इंशाल्लाह फिर किसी नई वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।